scenario of death and destruction in the region. However, the developments which took place on August 5, 2019 brought some new questions and realities to the force. The decisions taken by the Union Government on August 5, 2019, besides scrapping of special status, have reduced the erstwhile princely state to the status of Union Territory, an unknown and unimagined situation in the 70-year-long history of free India, where a full-fledged state enjoying an enviable position among sister states has been demoted to a Union Territory. Though unpleasant and bitter, it is an undeniable reality that the developments which took place in August 2019, particularly the deprivation of statehood, has badly affected the self-esteem, pride and confidence of the people across Jammu and Kashmir. This has resulted not only into a complete breakdown of the political institutions, but has also stalled the result-oriented and purposeful developmental activity. Hence, a sense of aggressive discontentment on one side and an attitude of complete indifference prevails across Jammu and Kashmir on the other, which at any cost can't be left unattended and unaddressed. The people of J&K have every reason and right to conceive and envision every shade and aspect of a fully developed and civilized democratic society. A society where they can live in harmony and peace, free from discrimination, exploitation and prejudices of any kind or manner under a democratic system. Our people have had huge sacrifices to their credit for nurturing democratic spirit and an ever-evolving political process in this region. Unfortunately, we never witnessed the desired results of our toil and efforts, and instead we were failed time and again by a particular vested interest class. And the result is that we are in a situation where we should have not been. The present circumstances warranted formation of a new political party comprising of those who all along had identified and related themselves to the social needs of multiple strata and factions of our society. A party that can respond to rational aspirations of people without promising them moon or stars. We are not here to sell dreams or fantasy to our people, and instead shall always be pragmatic, honest and fair in our approach. Like Article 370, which was eroded and reduced to a frame during last over 50 years, is now in the domain of judiciary. Hence, we have but to wait the verdict of Honorable Supreme Court in any case. Our restoration of statehood, domicile rights on land and jobs, besides a holistic and equitable development of all the regions and sub-regions of Jammu and Kashmir, forms our core agenda. In this background, we have resolved to create a viable political platform that functions in accordance with the wishes of the people and where the people are real stakeholders of the political process. We, the subscribers to this declaration, hereby constitute and form a political party under the name and style of Jammu and Kashmir Apni Party. The party will seek to ensure that JK's destiny is driven by people alone while preserving its identity, specifically the party will seek to secure the restoration, as already mentioned, of JK's statehood, protection of domicile rights, especially with respect to disposition of land and employment in government services, preserve the self-respect and dignity of the people of Jammu and Kashmir, the dignified return of Kashmiri Pandits, empowerment of youth and women, achieve sustained and regionally balanced economic growth, and articulate other popular demands of the people that have a bearing on their well-being. The party will seek to achieve these objectives in a peaceful, democratic and result-oriented manner. Rest are the other formalities of the party, what the party would look like. Only one thing which we will distribute it amongst the press fraternity. Only one thing which I would like to say before I take your questions is, this will be a different party, a party not floated by a family, a party where there would be total restriction that anybody who becomes the president of the party cannot be elected more than two times. That means if today Mr. X is the president, Mr. X can be repeated only once, thereafter somebody else. So it is a party by the commoners, for the commoners, of the commoners. Thank you very much. Altaf sahab, aap hame bataiye, aapne aaj party launch ki hai, to ye to gurwar ki baat hai aapke liye. Uske baad sir, log aage election aane wale hai sir, to sir aap kya logo mein kya bhejenge aap? देखिए, अभी तो कोई इलेक्शन नहीं आने वाला है जो आप कह रहे हैं. मुझे, मैं तो कोई नहीं अभी इलेक्शन देख रहा हूँ. मुझे लग रहा है इलेक्शन एक डेढ़ साल, जब भी
अभी डिलिमिटेशन की एक्सरसाइज एक शुरू हुई है, अभी तो कोई इलेक्शन नहीं आने वाला। सर डिलिमिटेशन के बाद इलेक्शन आने वाला, सर उसमें क्या भेजेंगे? देखिए हम कोई चीज नहीं बेचेंगे जो सच्चाई पे मुबनी नहीं हो, जो कुछ बोला जाएगा जो कुछ कहा जाएगा सच कहा जाएगा और वही सच होगा जो हम बोलेंगे। बीजेपी बीजेपी अमित शाह दे हैव ऑल ऑलरेडी सेड दैट वी विल गिव डोमिसाइल राइट्स एंड स्टेटहुड बैक टू जम्मू एंड कश्मीर। सो व्हाई डज इट नीड अ स्टेट पार्टी हियर? व्हाई डू यू थिंक दैट इट इज अ पार्टी फ्रॉम जम्मू एंड कश्मीर टू डिमांड इट व्हेन दे हैव ऑलरेडी सेड इट? देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट बहुत सारी चीजें कह चुकी है, पहले भी कह चुकी है, पास्ट में भी कह चुकी है, अगर हम फॉलो नहीं करेंगे जरूरत हमारी है जरूरत उनकी नहीं है, अगर जरूरत नहीं होती तो हम सामने नहीं आए होते। आप पावर हैंग्री हैं, आप अपने पावर के लिए ये सब कुछ कह रहे हैं कर रहे हैं, क्योंकि आर्टिकल 35A या 370 जो है आप भी कह रहे थे कि वो हटना नहीं चाहिए, उसके बाद वो हट गया, लेकिन उसके बावजूद भी आप अब पॉलिटिकल पार्टी लॉन्च कर रहे हैं, तो कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि आप बख्शी साहब बन गए हैं, तो आपने भी देखा होगा सोशल मीडिया में भी किस तरह के कमेंट्स हैं, तो उसको क्या आप किस तरीके से आप रिस्पॉन्ड करेंगे, और क्या आपको लगता है कि आजकल के दौर में आप अब रिलेवेंट हैं जबकि फारूक अब्दुल्ला महबूबा मुफ्ती जो एक बार आपकी प्रेसिडेंट भी थी या उमर अब्दुल्ला आज भी बंद है, तो ऐसे में आप कैसे रिलेवेंट होंगे ये मेरा सवाल है। आपने बहुत ही अच्छे नुकात उठाए हैं। देखिए पहली तो बात है दफ़ा 370-35A सुप्रीम कोर्ट में है, और जो चीज़ सुप्रीम कोर्ट में है मुझे नहीं लगता है कि मुझे उस पर ज़्यादा कुछ बोलना चाहिए, हम सब उसका इंतज़ार कर रहे हैं कि क्या डिसीजन सुप्रीम कोर्ट ले। नंबर दो ये हकीकत है कि मैं एक वक्त पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी में था, महबूबा जी उसकी लीडर थी, और एक डेमोक्रेसी में लीडर्स को रहा करना चाहिए, ये कोई अच्छी बात नहीं है कि अगर लीडर जेलों में है, कुछ लीडर अगर जेलों में उन्हें रहा किया जाना चाहिए। नंबर तीन आपने कहा बख्शी साहब का एक पॉलिटिकल विजन था, बख्शी साहब का एक इकोनॉमिक विजन था, मुझे लगता है आज के वक्त में उस इकोनॉमिक विजन की बहुत अशद ज़रूरत है। मैं जब देखता हूं कि मेरे साथी जो बिजनेस में लोग हैं, जो होटल इंडस्ट्री में हैं, जो इंडस्ट्रीज में हैं, जो दुकानदार है, हर एक की हालत कैसी हुई है, रेडे वाला आपका सोमो वाला ऑटो वाला सबकी हालत ख़राब है, क्या हम चुप बैठे? मुझे नहीं लगता है, मेरा ज़मीर मुझे इजाज़त नहीं दिया मेरे ज़मीर ने कि मैं चुप बैठूं। हो सकता है माई वॉइस नॉट मे नॉट बी रेलिवेंट टुडे बट आई थिंक इट इज़ रेलिवेंट इन द कमिंग डेज इट विल बी रेलिवेंट, क्यों हम अल्टीमेटली लोगों में से हैं, हम आम लोग हैं, आम लोगों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, आम लोगों को चाहिए सहूलियत, यहाँ आम लोग डिफिकल्टीज में हैं। आई थिंक आई हैव रिप्लाइड इट, दे शुड बी रिप्लाइड, दे शुड बी रिलीज, इसमें तो दूसरी बात ही नहीं है, दे शुड बी रिलीज। चीफ मिनिस्टर्स आर अंडर अरेस्ट एंड योर कलीग्स फॉर्मर कलीग्स हैव बीन बुक्ड फॉर पब्लिक सेफ्टी एक्ट, सो दिस रेजेस क्वेश्चन दैट यू हैव अ कवर्ड और र्यूमर्ड सपोर्ट फ्रॉम द बीजेपी एट द सेंटर, सो हाउ यू आर गोइंग टू डिफेंड इट? देखिए दो चीजें हैं यहाँ, जब भी लोगों की बात करने के लिए कोई आगे आया तो उसे मुख्तलिफ चीज़ों से पुकारा जाता है, अगर किसी को पब्लिक सेफ्टी एक्ट में बुक किया है हमने उसकी भी निंदा की है, और ये नहीं कि जिन जो हमारे फार्मर कलीग्स ही थे उसकी हम निंदा करते हैं, हम तो किसी भी आम शहरी की बुकिंग जब पब्लिक सेफ्टी एक्ट में होती है उसके लिए भी कहते हैं कि शायद ये इतना स्ट्रिंजेंट है कि इसे नहीं लगाना चाहिए। मुझे कुछ उन साथियों की भी मालूम है जो हमारे साथी रहे हैं और आज कश्मीर से बाहर जेलों में, आप लोग मुझे बदकिस्मती से मैं मीडिया को भी देख रहा हूं जब भी सवाल हो रहे हैं, क्या वो लोग नहीं स्टेट के बाशिंदे हैं, क्या उनकी बात नहीं आपको करनी चाहिए? आप में से मैंने किसी को नहीं सुना ये कहते हुए कि वो पॉलिटिकल वर्कर्स जो स्टेट से बाहर हैं उनकी क्यों नहीं बात अल्ताफ बुखारी कर रहा है। अल्ताफ साहब इस वक्त दिल्ली में जो रूलर्स हैं उनके बारे में कश्मीर में आम राय यही है कि ये मुस्लिम से कश्मीरियों के खिलाफ बहुत ज्यादा है, इन हालात में अगर आप कोई इनिशिएटिव उठाते क्या अपने आप को कामयाब कहीं तौर पर समझ सकते हैं? देखिए मैं जब जम्मू कश्मीर रियासत की बात करता हूँ, जम्मू कश्मीर रियासत की टोटल सीटें जो पार्लियामेंट में अब रियासत रही नहीं यूनियन टेरिटरी की 5 हैं, हम कितना 547 के एक ऐवान में 5 सीटें चेंज कर सकते हैं, मतलब रख सकते हैं, आप सब जानते हैं।
So we have to do business with Delhi, whosoever rules Delhi. We don't look at Delhi from the point of view who is ruling today Delhi. We look at it from the point of view of Government of India, and we have to deal with Government of India, and we have no hesitation in dealing with Government of India. I do not buy these arguments. Altaf Bukhari is an individual. He has been driven by his own decisions. When I decided to join politics, it was also a decision taken by me. I don't think I live out of politics or I live out of directions or decisions taken by somebody else for me. BJP, according to BJP, they don't think it's the issue now. Where does your party stand now with regards to holding talks about this? देखिए, I want to add something about this. ये जो अभी तक मैं इस सवाल में ऐड करना चाहूँगा, पहले कांग्रेस, नेशनल कॉन्फ्रेंस, बीजेपी और आज अपनी कल तक जो बीजेपी में इसको कुछ जो दोस्त वार सिटिंग वार राइट है, ऐसा अभी तक कुछ ऐसा नहीं हुआ था पार्टियों पे पार्टी बनी कि जो ऐसा स्टेप हो इन फेवर ऑफ द विल्स ऑफ द कश्मीरी पीपल जो मिजरीज है. तो अल्ताफ बुखारी का क्या विजन है अलॉन्ग विद दिस न्यू पॉलिटिकल पार्टी जो लोगों के आराओं के मुताबिक होगा जो शायद अभी तक नहीं हुआ. अगर हुआ होता तो जो अभी तक आवाज़ें उठी है उनको अंदर डिटेंशन रखा गया है. नाउ ऐसा कुछ लगता है ग्राउंड लेवल ऐसा कुछ हुआ है जिसकी वजह से ये ग्राउंड लेवल पर सारा आज में देखिए मैं बताऊंगा. एक जो मिसट्रस्ट का माहौल है, हमारा मकसद है कि ये जो मिसट्रस्ट नई दिल्ली और जम्मू कश्मीर के दरमियान है हम इसे दूर करें. हालात ने खुद ही एक फैसला किया, पहले एक मिसट्रस्ट जम्मू और कश्मीर के दरमियान भी किया जाता था. आज हम उस स्टेज प्लेटफॉर्म पे जहां जम्मू भी वही चाहता है जो कश्मीर चाहता है, जम्मू भी स्टेटहुड चाहता है, कश्मीर भी स्टेटहुड चाहता है, जम्मू भी राइट टू लैंड डोमिसाइल राइट टू लैंड चाहता है, जॉब चाहता है, एजुकेशन इश्यू चाहता है. तो इसी तरह ये जो हमारी दूरियां दिल्ली के साथ है, दिल्ली की मिसगिविंग्स है, जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ हमारी मिसगिविंग्स है, हमारी कोशिश होगी कि ये दूर करें. हमारी मुश्किलात हैं, रियासत जम्मू कश्मीर के लोगों की मुश्किलात हैं. अगर उन मुश्किलात को हम नहीं उबारेंगे कौन उबारेगा? क्या कोई बाहर से आएगा हमारे मसले हल करने के लिए? हम ही लोगों को करना है. बाकी एक आप सब लोग कहते हैं कोई पीडीपी से जी आपके साथ थे, कोई कांग्रेस में थे, आपके सब हम सब बाशिंदे हैं जम्मू कश्मीर रियासत के. पहले हम बाशिंदे हैं जम्मू कश्मीर रियासत के और उसके बाद हम किसी पार्टी में जाके मेंबर बनते हैं या उसके ये होते हैं इकाई होते हैं. आज हम जम्मू कश्मीर रियासत के बाशिंदे मिले हैं, आप देख रहे हैं कुछ पुराने चेहरे हैं, कुछ नए चेहरे हैं. इंशाल्लाह आप देखेंगे आगे आगे चल के कुछ और नए चेहरे भी होंगे. इट विल बी ए मिक्सचर ऑफ ओल्ड एंड यंग. एक्सपीरियंस ऑल्सो मैटर्स बट द यंग डू मैटर. बहुत इम्पॉर्टेंट है 35% आबादी का वो भी है, उनकी राय जरूरी है जो आगे का मसला है. उनके बिना हम लोग नहीं इसको खुशहाली के रास्ते पे जम्मू कश्मीर की रियासत को ले सकते हैं. और जहाँ तक हमारी माँ बहन बेटियों का मसला है, आज एक इम्पॉर्टेंट डे है, एक सिग्निफिकेंस आप देख रहे हैं कि 8 तारीख की सिग्निफिकेंस खाली ये नहीं है कि हम आज पार्टी का ऐलान कर रहे हैं, हम ये भी है वो 50% है. दे शुड बी गिवन ऑल रिस्पेक्ट ऑल राइट्स नॉट ओनली ऑन द 8th of March 24/7 365 days. देखिए हम हर एक बाशिंदा जो जम्मू कश्मीर का है हम उसे स्टेक होल्डर मानते हैं इस रियासत में. जो आगे निकालने के लिए इसमें से हम हर एक को स्टेक होल्डर मानते हैं जो भी बाशिंदा जम्मू कश्मीर रियासत का है. हमारा डेवलपमेंट मंशूर है और खाली डेवलपमेंट. सच की सियासत
सच्चाई से। बीजेपी कह रही है कि 370 हिस्ट्री है, अब हमें सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार करना होगा। आप भी वही कह रहे हैं, ठीक है। मर्मू साहब कह रहे हैं कि रियासत के जॉब्स और डोमिसाइल राइट्स जो हैं वो प्रोटेक्ट करेंगे, आप भी वही कह रहे हैं। डेवलपमेंट बीजेपी कह रही है, आप भी कह रहे हैं। तो आप और बीजेपी में क्या फर्क है? जो ये नई पार्टी आप ताउन के पीक पे इनिशिएट कर रहे हैं, आप में और बीजेपी में फर्क क्या है? देखिए मैं बताऊंगा, बुनियादी तौर जब सियासी पार्टियां तश्कील दी जाती हैं वो लोगों के जो इश्यूज होते हैं उनको लेके तश्कील दी जाती है। मुझे नहीं लगता है जम्मू कश्मीर रियासत में बीजेपी या कोई और पार्टी, जो भी पार्टी होगी, जो रियासत के मसले हैं उन्हीं के मुताबिक, वो भी तो वही मुद्दे उठाएंगे ना। अलग मुद्दे थोड़े ही हो सकते हैं, कि कोई अपने घर से तो नहीं मुद्दे लाएगा ना। मुद्दे तो रियासत के हैं, किज ज़मीन बरसर ज़मीन। जो भी पार्टी यहाँ है वो वही हमारे, हम जो मसले उठाएंगे हम भी लोगों के ही मसले उठाएंगे। अगर कोई उठा रहा है इसका मतलब ये नहीं है कि हम उन मसलों से भाग जाएं। वी आर अ रीजनल पार्टी विथ नेशनल आउटलुक। We are a regional party with national outlook. Let me. This is one subject. Bhaji, decision liya hai government of Bukhari sahab Jammu Kashmir ke hawale se, kya wo aapki party us decision ko tasleem karti hai, manti hai? Aur Shah Faisal ne bhi ek kis decision government of India ne Jammu Kashmir ke hawale se faisla liya hai, jab 370 ko khatam kiya gaya 35 ko, kya aapki party us faisle ko tasleem karti hai? Mujhe bataiye, अगर मैं नहीं तस्लीम करूं क्या फैसला बदल जाएगा? जो सुप्रीम कोर्ट में हम ही लोगों ने, हमारी पार्टियों ने, जो हमारी बाकी पार्टियां हैं उन्होंने लिया है, हम इंतजार तो करें ना, हम तो इंतजार करें उस पर जब सुप्रीम कोर्ट में। वो आ गया, इसमें आया है, डिक्लेरेशन में आया है। देखिए जो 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 पुरानी बातें एक साल पहले वाली बात का आज रेलेवेंस नहीं है, आज तो रेलेवेंस ही नहीं है उसमें, उसमें रेलेवेंस ही नहीं है। अब यहाँ से सुनो, यहाँ से सुनो, लेट यू डिसाइड, मौके मिलेंगे, बार बार मिलेंगे, अभी मौके मिलेंगे बहुत सारे। देखिए देखिए मैं आपने किसी इंडिविजुअल के बारे में सवाल पूछा, मुझे नहीं लगता है इतने इंपॉर्टेंट डिसीजन दिन मुझे इंडिविजुअल्स डिस्कस करने चाहिए। वी इंडिविजुअल्स डोंट मैटर, व्हाट मैटर्स द इश्यूज ऑफ पीपल ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, एंड वी आर हेयर टू सीक द अटेंशन टुवर्ड्स द रिड्रेसल ऑफ दोस थिंग्स। थैंक यू वेरी मच।